మాకు గుళ్ళు కాదు కావాల్సింది హాస్పిటల్ అంటూ ఈ తండ్రి చనిపోయిన తన బిడ్డను పట్టుకొని మోదీని నిలదీస్తుంటే కళ్ళలో నీళ్లు తిరుగుతున్నాయి బాబాసాహెబ్ తన జీవితాన్ని ధారపోసి ఓట్లతో మీరు మీ దేశాన్ని కాపాడుకోవాలని చెబితే మతం మత్తులో పడి దాన్ని ఇలాంటి మతోన్మాదులకు వేసి గెలిపిస్తూ ఉంటే ఇలాంటి ముక్కు పచ్చరాలని బిడ్డల చావులు తప్ప ఇంకే మిగులుతుంది ఈ దేశంలో మన బీసీ ఎస్సీ ఎస్టీ మత మైనార్టీలకు मोदी जी मेरा बात ध्यान से सुनिए मैं सीतामढ़ी जिला से बोल रहा हूँ चैनपुर में मेरा बेटी को सांप काट लिया था मेजरगंज में मैं लेके गया हूँ हॉस्पिटल यहाँ मैं सुरक्षित लेके गया था कोई साधन कोई प्रसाद मेरे को कोई गाड़ी नहीं दिया है मैं उसको बोला एम्बुलेंस दो इसको सीतामढ़ी ले जाने के लिए तो कोई मेरे को गाड़ी नहीं दिया है एम्बुलेंस नहीं दिया है मेरा बेटी देखो तो बेटी बचाओ का ऐलान करके कर रखा है बेटी बचाओ नहीं बेटी मुआव कर रहे हो आप मेरे बेटी को मार दिए हो आप मेरे बेटी को मुँह दिए हो देखो ये उंगली में साबूत साफ काटा है मैं यहाँ पे बांध के और हॉस्पिटल में पहुँचाऊँ और बोला हूँ कि इसको बढ़िया ट्रीटमेंट कीजिए तो दूगो हलाया है और पता नहीं कौन सा हलाया है सीतामढ़ी ले जाने के लिए मेरे पास कोई साधन नहीं था टेम्पुल में लेके गया हूँ मेरा बेटी आधा रास्ता में मर गया है आपके पास एम्बुलेंस नहीं है यही सरकारी हॉस्पिटल है मेरे को किडनैप कर लीजिए आइए मैं गलती बोल रहा हूँ तो पूरा समाज पूरा सबूत मेरे साथ है देखिए मैं लाश लिया हूँ बेटी बेटी को लाश लिया हूँ कितना पागल हुआ अभी इतना पागल तक प्रशासन तक पहुँच अगर है किसी में दम तो शेयर कीजिए बात को आगे बेटी बचाओ नहीं बेटी मुआव हो रहा है इलाज नहीं हो रहा है, सब हो रहा है। मेरा बेटी तो इसको इलाज नहीं होगा डेढ़ घंटा तक मेरा बेटी जिंदा रही है डेढ़ घंटा बोलता हूँ सॉरी आधा घंटा तकरीबन चालीस चालीस मिनट तक मेरा बेटी जिंदा रही है एम्बुलेंस नहीं मिला मेरे को अभी तो स्टॉप कर